इस लड़की के बिल्लियों को पानी पीना बिल्कुल ही पसंद नहीं था, तो उन्हें ज्यादा पानी पिलाने के लिए उसने एक कमाल का आइडिया निकाला। शुरुआत में उसने एक महंगा फाउंटेन खरीदा और बिल्लियों को वो बहुत पसंद भी आया, लेकिन कुछ ही दिनों में बिल्लियां उससे बोर हो गई और उसे इस्तेमाल करना बंद कर दिया। फिर उसने देखा कि उसकी एक बिल्ली टॉयलेट से पानी पी रही थी, तो उसने उनके लिए टॉयलेट की शेप का बर्तन बनाया और बिल्लियों को वो काफी पसंद भी आया। बिल्लियां उसमें पानी तो पीने लगी, लेकिन बार बार अपनी गर्दन फंसा देती थी। इसीलिए लड़की ने एक कमाल का हल निकाला और अपने फिश टैंक पर एक ट्रांसपेरेंट बर्तन रख दिया। अब बिल्लियां बहुत सारा पानी पीती, इस उम्मीद में कि अगर वो सारा पानी पी जाए तो एक दिन मछली उनकी होगी।